नमस्कार मित्रों, मैं अर्पण मदान अनंत एंटरप्राइजेज से। मेरी पिछली वीडियो में हमने सुना कि खराटे जानलेवा होते हैं और खराटों से हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं और उसके कारण के बारे में हमने चर्चा की। आज दूसरा अपडेट है मेरा आपके लिए कि खराटों की वजह से वज़न बढ़ता है। जी हाँ, खराटों की वजह से वज़न बढ़ता है। इसके कारणों को जानने के लिए मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार करें। धन्यवाद।